ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਗੁਰਜੋਤ, ਵੱਡਾ ਮਸਲਾ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਦੋਹਾਂ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਪੂਰੇ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੱਢਿਆ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਅੱਜ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸੁਣਵਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਤਾਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਦੋਹਾਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਜਲਦੀ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤੇਰੇ ਚਾਹਾਂਗੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਉਸ ਅਪੀਲ ਤੇ ਹੋਰ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਔਰ ਨਾਲੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਸੀ ਗੱਲਬਾਤ 'ਚ ਸਮਾਧਾਨ ਕੱਢਣ ਲਈ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਸ ਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ 3 ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਲਓ ਔਰ ਇਸਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਹੱਲ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਕੋਰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਲਾ ਫਸ ਕੇ ਨਾ ਰਹਿ ਜਾਵੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਪੂਰੀ ਸੁਣਵਾਈ ਦੌਰਾਨ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੱਖ ਸੀਗਾ ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਅਗਰੈਸਿਵ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਕਿ ਅਜੇ ਹੋਰ ਸਮਾਂ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਦਲੀਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਏਦਾਂ ਨਾ ਹੋਏ ਕਿ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪੂਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਲਿਪਟਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਏ, ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਾ ਨਿਕਲੇ। ਸੋ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਲਾਈਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਹਰਿਆਣੇ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਦਲੀਲ ਰੱਖੀ ਗਈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਹੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਅੱਜ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰਜੋ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਜਾਂ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਦਲੀਲਾਂ ਵੀ ਖਾ ਜੋ ਅਪੀਲ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜੋ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ, ਅਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਤਵੱਜੋ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 3 ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਲਓ ਪਰ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਤੌਰ ਤੇ ਹੱਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਿਕਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ ਕੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਏ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਹੋਰ ਮੰਨਿਆ? ਜੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਪੱਖ ਤੋਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਉਮੀਦ ਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਹਰਿਆਣਾ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪੱਖ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਪਿਛਲੀ ਸੁਣਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਦੋਹਾਂ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਿਆ ਜਾਏ ਗੱਲਬਾਤ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਪੱਖ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸੀਗਾ ਔਰ ਅੱਜ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਚੋਣਾਂ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਵੀ ਗੁਰਜੋਤ ਕਿਵੇਂ ਇਸ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਨੇੜੇ ਹੈਗੀਆਂ, ਸੋ ਸ਼ਾਇਦ ਫੈਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਫੇਵਰ 'ਚ ਜਾਂ ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲਾਹਾ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਆ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਸੀ ਗੱਲਬਾਤ ਰਾਹੀਂ ਸਮਾਧਾਨ ਕੱਢਾਂਗੇ, ਇਸ ਲਈ ਸਾਨੂੰ 3 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸੋ ਉਸ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇਸ ਅਪੀਲ ਨੂੰ ਕੋਰਟ ਨੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਇਹ ਨਾ ਹੋਏ ਕਿ ਕੋਰਟਾਂ 'ਚ ਫਸ ਕੇ ਰਹਿ ਜਾਏ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਾ ਨਿਕਲੇ, ਸੋ 3 ਮਹੀਨੇ ਤੁਸੀਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਲੈ ਕੇ ਇਸ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਹਰਿਆਣੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣਾ ਪੱਖ ਅੱਜ ਵੀ ਬੜੀ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਦੋਵੇਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਇਹ ਵਿਵਾਦ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਦਹਾਕਿਆਂ ਦਾ ਵਿਵਾਦ ਹੈ, ਕਈ ਦਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਵਿਵਾਦ ਹੈ, ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲਾਈ ਗਈ ਸੀ ਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨ ਦੀ, ਸੋ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਹੀ ਅਪੀਲ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜੋ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਰਾਹੀਂ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ, ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੁਝ ਅਸਰ ਹੋਇਆ ਉਸਦਾ? ਜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰਜੋਤ ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਆਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਜਦੋਂ ਗਜੇਂਦਰ ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਨਾਲ ਉਹ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਮੁਲਾਕਾਤ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਮਸਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੜਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੁਛ ਦਲੀਲ ਜਾਂ ਕੁਛ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖੀ ਗਈ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕੇਂਦਰ ਮੰਤਰੀ ਅੱਗੇ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਸਮਾਂ ਹੋਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਨੇੜੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਕਿ 2.5 ਸਾਲ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਔਰ 2.5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਪਟਨ ਸਰਕਾਰ ਕੈਪਟਨ ਉਹੀ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ 2004 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨੂੰ ਜਾਂ ਜੋ ਹੋਰ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਹੋਏ ਸੀ ਪਾਣੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਭਾਵੇਂ ਰਾਜੀਵ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਸਮਝੌਤਾ ਸੀ, ਜਿੰਨੇ ਕੋਰਟ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਸਮਝੌਤਿਆਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਟਰਮੀਨੇਸ਼ਨ ਐਕਟ 2004 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਮਸਲਾ ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਸਿਆਸੀ ਮਸਲਾ ਦੋਹਾਂ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਤੱਕ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹ ਮਸਲਾ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗਾ, ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਹਰ ਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਹੋ, ਭਾਵੇਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਉੱਡਾ ਸਰਕਾਰ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਹੁਣ ਖੱਟਰ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਦਲੀਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ ਲਿਖੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਦਲੀਲ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੁੜਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੇ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਈ ਆ SYL ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਤੇ ਜਿਸ ਤੇ ਸੁਣਵਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਮਨੀਸ਼ਾ ਯਾਦਵ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੱਤਰਕਾਰ ਜੁੜੇ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ। ਜੀ ਮਨੀਸ਼ਾ, ਕੀ ਕੁਝ ਕਹੋਗੇ? ਫਿਲਹਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ। ਮਨੀਸ਼ਾ ਤੌਰ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ? ਮਨੀਸ਼ਾ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਜੇਕਰ ਤੌਰ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ 4 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਹੋਰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ
कि मसला सुलझा लिया जाए कि कुछ कहोगे? कोशिश करांगे संपर्क साधन की मनीषा यादव के नाल। फिलहाल दस दिए कि अहम ते वड्डी खबर की गल कर रहे हैं जिसकी उड़ीक लंबे समय तो सी कि एस वाई एल के मुद्दे से कुछ ना कुछ जिहड़ा फैसला सख्त है। सुनवाई सी आखिरी सुनवाई मनी जा रही थी जिससे कि सुप्रीम कोर्ट से नजर बनाई हुई सन कि कुछ फैसला आ सकता है, पर तुहानू दस दिए कि सुनवाई जरूर हुई पर फिलहाल फैसला नहीं आया। पर सुनवाई के सख्ती तौर पर साफ तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने कह दिता कि मसले का हल जरूर होना चाहिए। इस लैके उन्होंने केंद्र सरकार को कहा कि चार महीनों के मसला हल कराया जाए। कोशिश करांगे मनीषा यादव सा दोबारा तो जुड़े ने उन्होंने संपर्क साधन की। मनीषा की कुछ कहोगे जेकर तौर तक आवाज पहुंच रही है? चार महीने का फिर तो समा दिता गया कोर्ट के वालों। सुनवाई है लगातार चलती जा रही है, आज की जो सुनवाई में आज कहीं ना कहीं माना जा रहा था कि आज कहीं ना कहीं जो फैसला है वो लिया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट की ओर से, क्योंकि पहले भी सुप्रीम कोर्ट की ओर से ये कहा जा चुका है कि दोनों जो राज्य हैं पंजाब और हरियाणा और केंद्र सरकार की ओर से मध्यस्थता बनाकर सामंजस्य निकाला जाए, कोई हल निकाला जाए इस वही मुद्दे का, लेकिन किसी भी तरीके का कोई भी हल निकलता हुआ नजर नहीं आया। पिछली जो बैठकें हुई थी राज्य सरकारों की उसमें भी कोई हल नहीं निकला था। ऐसे में आज की जो सुनवाई होनी थी सुप्रीम कोर्ट में उससे काफी जो उम्मीदें थी वो जुड़ी हुई थी। हरियाणा की खासतौर पर उम्मीदें जुड़ी हुई थी कि हरियाणा को अब पानी जो है मिल सकता है, हरियाणा के हक में कहीं ना कहीं जो फैसला है वो आ सकता है, लेकिन अब जिस तरीके से चार महीने का समय और बढ़ा दिया गया है उससे कहीं ना कहीं जो उम्मीदें हैं वो जो लगी हुई थी वो पूरी होती हुई नजर नहीं आ रही है। क्योंकि अगर आने वाले चार महीनों की बात कर ली जाए तो चार महीने में हरियाणा के इलेक्शन भी हो जाने हैं, तो कहीं ना कहीं राजनीतिक रूप से जिस तरीके से विपक्ष को मुद्दा मिल सकता था एस वाई एल का वो मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। क्योंकि अब पूरा मामला जो है सुप्रीम कोर्ट में हालांकि पहले काफी दिनों से ही चल रहा है, लेकिन इसको लेकर कहीं ना कहीं जो सियासत है वो भी हरियाणा की गर्माती रही थी। अगर इनेलो की बात कर ली जाए तो एसवाईएल मुद्दे को लेकर नहर खोदने तक की बात जो है वो की जा चुकी है, लेकिन अब जिस तरीके से चार महीने का समय और दे दिया गया है उसमें ये माना जा सकता है कि अब सरकारें बैठेंगी आपस में सामंजस्य बिठाएंगी, लेकिन अभी भी काफी समय से हरियाणा विधानसभा चुनाव आने वाले हैं कुल मिलाकर बात करें, क्योंकि कहीं ना कहीं हरियाणा के हक में फैसले की उम्मीद की जा रही है जैसा आप भी बोल रहे हैं, लेकिन फिलहाल जो चार महीने का समय दे दिया गया और शायद चार महीने में चुनाव हो जाएंगे निपटा दिए जाएंगे, क्या कुछ नुकसान हुआ फिलहाल अगर खट्टर सरकार की बात करें? अपेक्षा यही कर रहा है कि हल इस मुद्दे का निकाला जाना चाहिए, लेकिन किसी भी तरीके का हल जो है वो निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। अब देखना ये है कि चार महीने के बाद जब ये दोबारा अगर सुनवाई होती है तो उसमें क्या कुछ जो फैसला है वो और अगर राज्य सरकारें चाहे तो वो इस पर क्या कुछ फैसला निकाल सकते हैं, क्योंकि पूरी तरीके से जो गेम है वो राज्य सरकारों के पालों में नजर आ रही है। दोनों सरकारें अगर चाहे तो कोई ना कोई फैसला इससे ले सकते हैं, लेकिन पंजाब जो है वो पानी न देने पर अड़ा हुआ है, तो वही जो हरियाणा है वो चाहता है कि उसको जो है उसके हक का फैसला जो पानी है वो मिल सके। क्योंकि एस वाई एल को लेकर जब समझौता हुआ था तब यही कहा गया था कि पंजाब से जो पानी है वो हरियाणा में आएगा, हरियाणा में जो नहर है वो भी पूरी तरीके से खुदी हुई है, लेकिन पंजाब की स्थिति ये है कि पंजाब किस तरीके से अपने पानी ना देने के फैसले पर अड़ा हुआ है कि जो नहर पहले खुदी हुई थी वो भी पाट दी गई थी, उसमें भी मिट्टी का भराव कर दिया गया था, जमीन किसानों की थी वो भी वापस कर दी गई थी, तो पंजाब किसी भी तरीके से पानी देने की स्थिति में नजर नहीं आ रहा है। कल भी जिस तरीके से बहुत बहुत धन्यवाद मनीषा, फिलहाल बहुत बहुत धन्यवाद थोड़ा जुड़न दिल्ली साढ़े नाल। तुहानू दस दिए कि फैसला अजे नहीं आया पर सुनवाई दौरान यह जरूर किया गया सुप्रीम कोर्ट वालों कि मसले का हल जरूर होना चाहिए, जिस लैके उन्होंने चार महीने सरकार के राही दोवे सरकार जिड़िया ने आपस के मसला सुलझाउन केंद्र सरकार ने समा मंगया, जिस लैके समा जरूर दिता गया वह भी चार महीने का। हालांकि लंबा समा देखने वाली गल होगी कि हूं इस चार महीनों के कुछ ना, पर फिलहाल की गल करिए असरअंदाज की कुछ हो रहा है पंजाब ते हरियाणा। हरियाणा की खास तौर पर गल की जाए तो चार महीनों के दौरान जोड़े चोणा होनिया ने विधानसभा वो मुकम्मल हो जाएगिया, कयास लाए जा रहे हैं क्योंकि सितंबर अक्टूबर या फिर नवंबर के चोणा होनिया ने, अजे कह जा रहा है कि तरीका का ऐलान अजे तक नहीं हो सकया पर चार महीने के दौरान यह चोणा मुकम्मल हो जाएगी। इस लैके यह भी कयास लाए जा रहे हैं कि नुकसान वड्डा होया हरियाणा सरकार खट्टर सरकार खास तौर पर।
हरियाणा का बयान सामने आया SYL से सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई तो बाद SYL से सुप्रीम कोर्ट सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट ने 4 महीनों का समा दिता है, मस्से का हाल कड़ना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने अजे आख्या साफ तौर से इस आदेश तो ही नजर आ रहा है कि किस तरीके दे नाल उन्होंने सख्त लहर के विच किया। केंद्र सरकार का कहना कि दोवां सूबों के विच गलबात चल रही है, 3 महीनों का उन्होंने वालों समा मंगया गया सी ते कोर्ट ने 4 महीनों का समा दिता। 4 महीनों का समा ले लो, एक टाइम लाइन होनी चाहिए है हरियाणा सरकार का कहना। सीधे चल रहे हैं, पत्रकार साढ़े मौजूद ने विनीत कपूर साढ़े नाल। जी विनीत, की कुछ कहोगे फिलहाल की गल करिए, सुनवाई हो चुकी जिसका लंबे समय तो इंतजार से कि सुप्रीम कोर्ट की कुछ सुनवाई दे वेच कहती है ते 4 महीने का समा दिता गया। जो देखो सीधे तौर पर अगर इस मामले की गल करिए तो जिस तरह अज दोनों ही सूबे कितने ना कितने उम्मीद थी कि इसका कोई ना कोई निष्कर्ष निकलता होया नजर आएगा, लेकिन एक बार फिर तो 4 महीने का समय जिहड़ा है वह दोनों सरकारों नूं देता है कि दोनों सरकारां जिहड़ियां ने बह के इस मसले का हल कढ़न का प्रयास करन, क्योंकि पहला भी इसी तरह की एक कवायत जिहड़ी है वह सुप्रीम कोर्ट के वजो शुरू की गई सी, जिहदे विच इह भी कहा गया सी कि केंद्र सरकार भी इस दे विच इंटरवीन करे, केंद्र सरकार दोनों सरकारां दे नाल बह के इस मसले का हल कढ़न का प्रयास करे कि किस तरह नाल इस मसले का हल निकल सकता है, क्योंकि सीधे तौर पर जिस तरह नाल पंजाब का पुनर्गठन होया सी और उस तो बाद यह समझौता होया सी कि भाखड़ा व्यास की तरफों SYL एक नहर बनाई जाएगी और इस नहर के तहत हरियाणा नूं तकरीबन 7.2 MAF पानी जिहड़ा वह दिता जाएगा। और इस वक्त मैं उसी कैनल के कोल मौजूद हाँ जिथे क्रॉस रेगुलेटरी है, बॉर्डर है, कपूरी पिंड मैं मौजूद हाँ। आ फाटक फिलहाल गुरजोत गिरे हुए हैं, इस करके इन फाटकों नूं गिरिया गया है क्योंकि पंजाब नहीं चाहता कि SYL जिहड़ी है वह ओपन होए और हरियाणा नूं पंजाब विचों पानी मिले, क्योंकि कोल अपने लिए पानी नहीं है। इसी करके आक्रोस रेगुलेटरी के फाटक जड़े ने इत्थे गिरे हुए ने, लेकिन हुण जिस तरह नाल 4 महीने का समय दिता है सीधे तौर पर कहा है कि हुण इसका हल कढ़न का प्रयास किया जाए। और हरियाणे की जिहड़ी खट्टर सरकार है वह भी इस मसले नूं लैके काफी संजीदा नजर आ रही है, क्योंकि यह मसला जिहड़ा है वह चोणां वेले ज्यादा भख्या होया नजर आता है और हरियाणा दे विच ते अगले एक महीने के अंदर अंदर विधानसभा की चोणां भी हैं और यह भी कहा जा रहा है कि 10 तरीक नूं किथे आचार संहिता भी कोड ऑफ कंडक्ट भी पंजाब जिहड़ा हरियाणा उहदे विच लग सकदा है। तो इस करके तौर पर आप गल करिए कि मसला काफी भरसक बनया होया, लेकिन हुण जिहड़ा सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उम्मीद है कि केंद्र हरियाणा सरकार और जिहड़ी पंजाब सरकार है वह बह के इसका कोई ना कोई कढ़न का प्रयास करेंगे, क्योंकि हरियाणा सरकार से इसकी भी पक्षधर हो चुकी है कि पहला नहर का तो निर्माण होए, पानी की वंड नूं लेके बाद च भी गल हो सकती है कि कितना पानी पंजाब को लै, कितना ग्राउंड वाटर जिहड़ा है वह डाउन होया है ते हुण भाखड़ा की तरफों कितना कु पानी जिहड़ा है वह हरियाणा नूं मिल सकता है। तो यह सारा मसला है, हुण देखना होगा 4 महीने के विच इस मसले नूं लैके कितनियां कु मीटिंगां होंदियां ने और उन मीटिंगां का की कु निष्कर्ष निकल के सामने आता है। जी विनीत, 4 महीने की तुसीं गल कीती है, मैं तौर ते पुछना चाहांगी कि कितना असर जिहड़ा इस ते पैण वाला है, विधानसभा चोणा जिहड़ियां ने उह हो जाणगीआं मेरे ख्याल दे नाल उदों तक मुकम्मल, यह भी क्यास लाए जा रहे हैं। की लगता है जेकर हुण कुछ हक दे विच फैसला आउंदा जिस तरह सोचिआ जा रहा सी हरियाणा दे लई तां शायद कोई असर हुंदा ते हुण नुकसान की होएगा? देखो सीधे तौर पर अगर आप गल करिए कि इस मसले को लेकर जिस तरह नाल जड़ियां हरियाणा दी विरोधी धड़ा ने वह सीधे तौर पर भाजपा को घेरण का प्रयास कर दिया ने, क्योंकि सीधे तौर पर केंद्र दे विच भी भाजपा की सरकार है और हरियाणा दे विच भी भाजपा की सरकार है, तो जड़ियां विरोधी पार्टियां ने वह यह कहदियां हुई नजर आंदियां ने कि कितना कितने केंद्र से दबाव बनाने का प्रयास किया जाए ताकि हरियाणा उसका हक मिलता होया नजर आया। जिस तरह नाल फैसला आया इस लैके विरोधी धड़ा जिहड़ा वह पंजाब हरियाणा सरकार से सीधे तौर पर हावी हुंदा नजर आएगा कि क्यों इस मसले को लेकर सरकार संजीदा नहीं हुई, क्यों हजे तक इसका कोई हल नहीं निकल पाया। अगर आप श्रोमणी अकाली दल की गल करिए या फिर आप गल करिए INLD की, जिस तरह ना श्रोमणी अकाली दल पंजाब ठीक है विनीत, तुहाडे कोल जरूर आवांगे पर फिलहाल साडे नाल अनमोल गुलाटी मौजूद ने चंडीगढ़ तो। जी अनमोल, की कुछ कहोगे, हुणे गलबात हो रही सी विनीत नाल ते कह रहे सी कि विपक्ष जिहड़ा हमेशा तो सवाल खड़े करदा हरियाणा सरकार ते इस नूं लैके हुण जिहड़ा नुकसान है शायद ना ही होवे, पर तुहानूं की लगदा है जिहड़ा फैसला आया हैगा इस नूं लैके तुसीं की कहोगे सब तों पहलां?
जी गुरजोत, जिहड़ा कि फैसला है जिवें कि 4 महीने दे लई डिले कर दिता गया कि सुप्रीम कोर्ट वालों केंद्र सरकार नूं हिदायतां दित्तियां गईआं ने कि फैसले नूं मसले नूं सुलझाया जावे। केंद्र सरकार वालों दलील दी गई सी, डिमांड की गई सी 3 महीने की समा दी, तो सुप्रीम कोर्ट वालों 4 महीने का समा दे के यह कहा गया कि जिवें भी हो सकता है, जिवें भी पॉसीबल होवे इस मसले नूं हल किया जावे। जिवें कि एक पासे हरियाणा च ते केंद्र सरकार च भाईचारे की सरकार है, भाजपा की सरकार है, तो कितना कितने उम्मीद लाई जा रही थी कि जिहड़ा कि फैसला वह हरियाणा के हक च सुनाया जाएगा, जिदे करके थोड़ी देर बाद हरियाणा सरकार वालों भी एक दलील पाई जाने वाली है जिदे विच कहा जाएगा कि जिहड़ा कि फैसला वह जल्दी सुनाया जाए। तो नाले तुहानू दस दईए कि असी जिथे जिथे असी मौजूद हाँ, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर भी थोड़ी देर तक पहुँचने वाले ने, तो वह भी अपना बयान जरूर देंगे इस SYL के मुद्दे से, क्योंकि हरियाणा वालों हमेशा ही प्रेशर पाया जा रहा है कि जिहड़ा कि फैसला SYL नूं लैके वह छेती तो छेती सुनाया जाए, क्योंकि भाईचारे की सरकार है तो प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि हरियाणा के फैसले हक च यह फैसला जरूर सुनाया जाएगा। उत्थे ही जे गल करिए पंजाब की, जे जिहड़ा कि फैसला जो हरियाणा के हक च सुनाया जाता है तो हर पंजाब की जिहड़ी सूबा सरकार है उहदे ते उहदी कारगुजारी से भी काफ़ी सवाल खड़े होंदे ने। जी गुरजोत, कुल मिला के गल करिए अनमोल, कितना कितने लगता है कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मुलाकात की थी कल, उसका कुछ असर होया? बिल्कुल गुरजोत, कहा जा सकता है कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग दे नाल इस मसले नूं हल करने की कोशिश हुण जारी है, जिवें कि सुप्रीम कोर्ट वालों हिदायत दी गई है केंद्र सरकार नूं कि टाइम लो, टाइम लैके इस मसले नूं हल करो, तो जिवें कि केंद्र सरकार वालों डिमांड की गई थी 3 महीने की, लेकिन सुप्रीम कोर्ट वालों कहा गया कि 3 नहीं, जो तुम 3 की डिमांड कर रहे हो तो तुम्हें 4 महीने का भी टाइम दिता जा रहा है, लेकिन इस 4 महीने के अंदर मसला जिहड़ा कि सुलझाया जाना चाहिए। हालांकि एक पासे जो वेख्या जाए तो 4 महीने तक जो असं वेट करांगे तो 4 महीने तक हरियाणा की जिहड़ी विधानसभा चोणां ने वो जरूर निकल जाणगियां, तो विधानसभा चोणां दे हक च आ जांदा तो जरूर वोट्स ते वोट बैंक के उत्ते काफ़ी वड्डा असर पैण वाला सीगा। जी गुरजोत, बिल्कुल, कुल मिला के यही सवाल जिहड़ा वड्डा हैगा, तो हुण लग रहा कितना कितने असरअंदाज जरूर हो गया, तो तुसीं गल कर रहे हो मनोहर लाल खट्टर थोड़ी देर च आउणगे तो बयान जरूर देंगे, उस तो भी खैर अंदाजा लाया जाएगा। फिलहाल बहुत बहुत धन्यवाद तुहाडा अनमोल जुड़न लई साडे नाल, ते तुहानूं दस दईए कि SYL का मुद्दा पारू जिस नूं लैके अज सुनवाई हुई है, सुनवाई दे विच साफ तौर ते सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 4 महीने का समा लै लो पर मसले का हल जरूर कटना चाहिए। सीधे तौर पर इस बयान दे विच नजर आ रहा है कि कोर्ट जिहड़ी है हुण इस ते सख्ती दे नाल कहिंदी नजर आ रही है कि मसले का हल जरूर कढ़िया जाए, क्योंकि लगातार यह मुद्दा जिहड़ा है वह सियासती भी बनता जा रहा है, तो दूसरे पासे इसे उड़ीक भी है सब नूं कि कदों यह मसले का हल होए। ਸਿੱਧੇ ਵਿਨੀਤ ਕੋਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਨੀਤ ਕਪੂਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਜੀ ਵਿਨੀਤ, ਕੀ ਕੁਝ ਕਹੋਗੇ ਫਿਲਹਾਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਅਨਮੋਲ ਗੁਲਾਟੀ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤੇ ਕਿਤਨਾ ਕਿਤੇ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਹੁਣ ਅਸਰ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪੈਣ ਵਾਲਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਆਮ ਪਾਣੀਆਂ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਪੰਜ ਪਾਣੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਸਿਆਸਤੀ ਮੁੱਦਾ ਵੀ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਬਿਆਨ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੀਡਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਫਾਲਤੂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਉੱਥੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸੰਧੀ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਸਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ। बिल्कुल गुरजोत, देखो सीधे तौर पर जिस तरह नाल अगर इस मसले की गल करिए तो चोणां वेले आ मसला मसला जिहड़ा है वह पख्या होया नजर आंदा है, क्योंकि दोनों सूबे की जिहड़ी सरकारां ने या विरोधी धड़ा है वह इस मसले नूं भुनांदा होया नजर आंदा है। अगर आपां सूबा सरकार की गल करिए तो सूबा सरकार ते निशाना साध्या जांदा है, यह कहा जांदा है कि सूबा सरकार इस मसले नूं लैके संजीदा नहीं है, और आही रीजन है कि राजनीति की भेंट आ मसला जिहड़ा है वह चढ़दा होया नजर आया। हालांकि इस मसले नूं लैके पहला भी सुप्रीम कोर्ट की तरफों दोनों सरकारां नूं और केंद्र नूं समां दित्ता गया सी, सीधे तौर पर कहा गया कि तीनों सरकारां जिहड़ियां ने वो एक टेबल ते बैठन और इसका हल कढ़न का प्रयास करन, लेकिन हजे तक इसका हल जिहड़ा निकलता होया नजर नहीं आया। भले ही केंद्र वजों एक जल शक्ति महकमा जरूर बनाया होए, जिहड़े पानियां दे राखी दे मसले ने या फिर पानियां दे जिहड़े विवादस्पद मसले ने उसका हल कढ़न का प्रयास करेगा, लेकिन हुण जिस तरह नाल कहा गया कि 3 महीने का
कोर्ट ने चार महीने का समय दिता और सीधे तौर पर कहा कि चार महीने के इस मसले का हल होना चाहिए। तो हुण केंद्र की भी जिम्मेदारी रहेगी कि दोनों सूबा सरकारां नूं नाल बिठाए, दोनों सूबा सरकारां दे मंत्री जिहड़े ने नाल बैठन, मुख्यमंत्री नाल बैठन ते इस मसले का हल कढ़न का प्रयास करन, क्योंकि आ मसला हुण दा नहीं बल्कि 1976 का चलता आ रहा और उस तो बाद सीधे तौर पर अगर 1982 की गल करिए उस तो बाद विवाद होने इस मसले से शुरू होए, कई जाना भी आ मसला जिहड़ा लैंदा होया नजर आया सी, क्योंकि जिस समय नहर का निर्माण होना सी उस समय पंजाब दे विच अत्तवाद का भी दौर सी और उस समय नहर बनाने वाले जिहड़े इंजीनियर ने उन्हां दी हत्या तक करती गई सी। तो यह कई काफी संजीदा मसला और काफी वरियां तो इसी तरह लंबित पिया, हुण वेखना होगा कि चार महीने के समय के विच क्या कोई बैठक होंदियां ने और अगर बैठक होंदियां ने तो उन्हां दा निष्कर्ष किस ढंग नाल निकलता है, क्योंकि पंजाब इस गल ते अड़िया होया कि उन्हां कोल अपने लई पानी नहीं है ते उह फिर हरियाणे नूं पानी नहीं दे सकते। दूजी तरफ अगर हरियाणे की गल करिए हरियाणा भी कह रहा है कि उन्हां दा जिहड़ा दक्खण दा क्षेत्र है वह पानी उस दे विच पानी की बहुत वड्डी किल्लत है, वह पूरा का पूरा एरिया जिहड़ा डार्क जोन दे विच जांदा होया नजर आ रहा है, भूमिगत पानी जिहड़ा है वह काफी डाउन हो चुका है, जिस करके लाइफलाइन है हरियाणा लई SYL ते इस करके SYL दा निर्माण होना चाहिए। हां पानी दे वंड दी गल कर बाद च फैसला हो सकता है कि पंजाब को अपना पानी किन्ना है और किन्ना अतिरिक्त पानी है जिहड़ा वो हरियाणे नूं दे सकता है, क्योंकि अगर आपां पंजाब दी गल करिए ते केवल पंजाब जिहड़ा है वो हरियाणे नूं पानी नहीं दे रहा, दिल्ली नूं पानी नहीं दे रहा, बल्कि आपां राजस्थान दी भी गल करिए ते एक वड्डी रेशो राजस्थान नूं भी हर साल पंजाब दी तरफों जांदी है और इसी तरह नाल दो नहरां जिहड़ियां बणियां होईयां जिथे मैं इस वक्त मौजूद हां, आ जिहड़ी नहर है SYL नहर है जिहड़ी हजे रुकी हुई है क्योंकि पंजाब दी तरफों इस ते पूरा प्रोपर काम नहीं किया गया और विवाद होने करके यह नहर शुरू नहीं हो पाई। दूजी तरफ अगर आप नजर दौड़ाइए तो जिहड़ी राजस्थान नूं जिहड़ा पानी जांदा है तकरीबन 8.4 MAF पानी जिहड़ा वह राजस्थान नूं जांदा होया नजर आंदा हर साल। तो इसी तरह नाल अगर विवाद होंदा है या फिर हुण बैठकां दा दौर जारी रहिंदा है तो फिर बैठकां दे विच हल निकलण दी उम्मीद है और वेखना होगा कि किस ढंग नाल हल निकलता है, क्या नहर का निर्माण हो पाता है या फिर नहीं, क्योंकि एक वड्डी विपदा हुण यह भी है कि पिछली जिहड़ी साबका सरकार सी श्रोमणी अकाली दल भाजपा दी उन्होंने इस नहर नूं बनाउण लई जिहड़ी जमीन किसानां तों एक्वायर कीती सी उह जमीन भी डी नोटिफाई करती सी और वह सारी की सारी जमीन जिहड़ी है किसानां नूं वापस लौटाती गई सी और कई जगह ते नहर जिथे बनाई जानी सी जिथे निशानदेही होई सी उस जगह मिट्टी पा के उसनूं बिल्कुल रवां करता गया, उत्थे खेती होंदी भी नजर आ रही है। तो हुण भी किते ना किते वड्डी विपदा रहेगी कि जिहड़ी उह डी नोटिफाई दा ऑर्डर सी क्या उस ऑर्डर नूं पंजाब सरकार वापस लैंदी है, क्योंकि मीटिंग दे विच सब तों पहला ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਨਮੋਲ ਤੌਰ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਇਹ ਚਾਰ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕੀ ਕਿਆਸ ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਨੇ ਕੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਂਦਰ ਦਖਲ ਅੰਦਾਜ਼ੀ ਕਰੇਗਾ ਜਾਂ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਬੀਜੇਪੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਹਰਿਆਣਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪੱਖ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਗੁਰਜੋਤ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨੀਡ ਦੀ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਖਣਾ ਪਵੇਗਾ ਕਿ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਕਿੰਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ SYL ਦੀ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਖਣਾ ਪਵੇਗਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਪਾਣੀ ਯੂਜ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਅਤਿਰਿਕਤ ਪਾਣੀ ਕਿੰਨਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੀ ਲੋੜ ਕਿੰਨੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਦੋਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਵੇਂ ਕਿ 1976 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਮਸਲਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ SYL, ਲਗਾਤਾਰ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹੀ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਹੀ ਐਲੀਗੇਸ਼ਨ ਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਨੂੰ ਜਾਂ ਹੋਰ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਪਾਣੀ ਰੋਕਿਆ ਜਾਵੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਪਾਣੀ ਦੀ ਰਾਇਲਟੀ ਵਸੂਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਕੁਆਂਟਿਟੀ 'ਚ ਰਾਜਸਥਾਨ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੀ ਜੇ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵਿਵਾਦ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਜੇਕਰ SYL ਖੁੱਲ੍ਹਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਵਿਵਾਦਾਂ ਦੇ ਘੇਰੇ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਆਉਂਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗੀ। ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਦੋਵੇਂ ਸਾਈਡ ਭਾਜਪਾ ਹੈ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਲੜਾ ਹੈ ਉਹ ਭਾਰੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਤਾਂ ਰਾਈਵਲ ਦੋਵੇਂ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪੱਖ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਫੈਸਲਾ ਉਹ ਨਾ ਆਵੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇਕਰ ਰਾਈਪੇਰੀਅਨ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹਰਿਆਣਾ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾਣ ਲਈ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਸਕੈਰਸਿਟੀ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਵੀ ਡਾਰਕ ਜ਼ੋਨ 'ਚ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕਾਫੀ ਸਕੈਰਸਿਟੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਅਨਮੋਲ, ਫਿਲਹਾਲ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੁੜਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ। ਵਿਨੀਤ ਕੋਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਵਿਨੀਤ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਜੇਕਰ ਅਨਮੋਲ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਫੈਸਲਾ ਨਾ ਆਵੇ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕੌਣ ਇਸਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੋਏਗਾ ਫਿਰ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ?
ठीक है अवनी तुहाडे कोल जरूर आने आ। पहला दिलजीत चीमा साडे नाल अकाली आगू सीनियर अकाली आगू मौजूद ने जी। चीमा साहब बहुत बहुत स्वागत है तुहाडा। सुनवाई हुई है सुप्रीम कोर्ट विच एस वाई एल नूं लैके की कुछ कहोगे पहला सब तो? देखो गल ये है कि पंजाब दे नाल पानियां दे मामले दे विच शुरू तो लैके बहुत वड्डे तक्के ते जिन्ने भी हुण तक फैसले होए आ उहनूं फैसला नहीं कहा जा सकदा, सारे थावां दे उत्ते बहुत वड्डा इनजस्टिस होया। बेअसूले जिहड़े फैसले आ उह कदी भी प्रमाण नहीं चल सकदे। जिन्नी देर तक हकीकत नूं जिहड़ियां अदालतां नहीं मंनदियां, सच्चाई नूं अदालतां नहीं मंनदियां कि रिपेरियन राइट दे मुताबिक किहड़ा राइट बनदा, मौजूदा पानी दी स्थिति की है, उन्नी देर तक तुसीं जिन्नियां मर्जी मीटिंग करी जाओ कोई उहदा सार्थक हल नहीं निकल सकदा। जां तां जिहड़े पुराने इनजस्टिस होए आ उहनां नूं वी खोल के देखा जावे, सही तरीके दे नाल शुरू चीज़ नूं भोखी जावे तां फिर तां किसे हल ते पहुंचे जा सकदा। जे पिछले जिहड़े इनजस्टिस कीते होए आ उहनां नूं जिहड़ा अदालत ने रेजा रेगुलराइज करना तां उहदा पंजाब दे नाल फिर इक होर तक हो जाए। पिछले जो फैसले हुए ठीक हुए कि नहीं हुए, अभी पिछले जस्टिस जो है फैसले उन्होंने स्टेट अगर बनाने की कोशिश करा ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕੋਈ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਜਾਂ ਤਾਂ ਅਦਾਲਤ ਮੰਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਣੀ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਕਿੰਨੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ, ਸਹੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਮਿਕਦਾਰ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਨਹਿਰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਲੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਹਕੀਕਤ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਥਕ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਸਕੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੁੜਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਸੋ हालात ये साफ तौर पर जेकर सिद्धांतिक तौर पर नहीं देखा जाएगा उदों तक मसले का हल नहीं हो सकता। अजे आ कह रहे ने वखो वख सियासी लीडर खास तौर पर चीमा साहब साढ़े मौजूद से, इन्हों का भी यही कहना है कि जो तक सिद्धांतिक तौर पर मसले में नहीं देखा जाएगा उदों तक कोई भी मसले का हल नहीं हो सकता। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने चार महीनों का समा दिता, तीन महीनों का समा मंगया गया पर चार महीनों का समा मिले। वो कह रहे हैं कि तुम चार महीने लो पर मसले का हल जरूर कढ़ो। साफ तौर पर हालात इस तरह दे कि मनिया जा रहा सी एस वाई एल से अच्छ कुछ सुनवाई हुई गई, आखिरी सुनवाई हो सकती है, कुछ फैसला आ सकता है पर अजिहा नहीं हुआ। विजय सांपला मौजूद ने साडे नाल सीनियर आगू बीजेपी जी, बहुत बहुत स्वागत है तुहाडा सांपला साहब। की कुछ कहोगे, की लगता है जिहड़े चार महीने मिले ने इहदे विच कुछ मसले का हल होएगा? पक्ष रखना चाहिए उन्होंने इस वे जिम्मेवारी, जिन्ना चेर साडी सरकार ने असीं अपना पक्ष चाहे सत्ती गोपीचे ही रखिया और पंजाब के हितों के लिए गल की, पक्ष रखना चाहिए कि पानी अभी है मजबूती चाहिए। कोर्ट ने कहा कि सूबे गल कर गल कर अभी अपना पक्ष रखना और उन्होंने दसना कि पानी अभी ये भी तो पहले तय होना चाहिए ना। ठीक है सांपला साहब बहुत बहुत धन्यवाद जुड़न लई तुहाडा। साफ तौर पर मसले का हल होना चाहिए है इस सब कह रहे ने, बारे मसले का हल किस तरह होएगा यह शायद अजे तक किसी को नहीं पता। दोवें सरकार अपने अपने पक्ष ते अड़ियां हुई ने, जिते हरियाणा कह रहा है कि साडा सानू पानी मिलना चाहिए है संधि के मुताबिक, उथे दूसरे पास पंजाब का यह कहना कि साडे कोल फिलहाल इन्ना पानी नहीं जो असी दे सकी एस वाई एल नहर के जरिए। उन्होंने फिलहाल गल करिए सुप्रीम कोर्ट के सुनवाई हुई है इस मुद्दे को लैके, सुप्रीम कोर्ट का यह कहना कि मसले का हल कढ़िया जाए, चार महीने का समा दिता गया। चार महीने के समय के केंद्र के नाल बैठ के दोवें सूबे गलबात करन ते उसनूं लैके एस वाई एल ते फिर मसले का हल जरूर कढ़न। साफ तौर पर एक बकायदा सत्र का इस्तेमाल किया गया सुप्रीम कोर्ट वल्लों, मैं कहा कि इस मसले का हल जरूर कढ़ना चाहिए।
मसले का हल लाजमी कढ़िया जाए, सुप्रीम कोर्ट ने आख्या। इस मसले से हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का बयान सामने आया, वड्डी खबर की गल कर रहे हैं अहम से वड्डी खबर। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर उन्होंने बयान सामने आया इस बयान को लेकर, दस दिए कि दोवें सूबे हरियाणा से पंजाब अपने अपने पक्ष अड़े हुए, उसको लेकर खट्टर सरकार मनोहर लाल खट्टर सीएम मनोहर लाल खट्टर का बयान सामने आया इस बयान को लेकर। दस दिए कि हाल ही सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई की, इस चार महीने का समा दिता गया, लेके उन्होंने कहा कि एस वाई एल बननी चाहिए है। ते बयान सामने आने वाली गलबात की है लिविंग इंडिया के नाल खास तौर पर, सुन दिया कि कुछ कहते हैं। यमुना में से अब यमुना का पानी बहुत सीमित पानी है, पंजाब की नदियों का जो पानी है वो पंजाब वाले हमको जितना शेयर है हमारा वो देने के लिए तैयार नहीं है। एस वाई एल का विषय कई वर्षों से जो सुप्रीम कोर्ट में लटका हुआ था उसको हमने अर्ली हेरिंग का केस बनवा करके उसको सुनवाई कराई और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला कर दिया है कि हरियाणा के पानी को हरियाणा को मिलना ही चाहिए। बहुत जल्दी उस ऑर्डर की एग्जीक्यूशन का ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट के आते ही मुझे लगता है कि एस वाई एल जरूर बन जाएगी और ये पानी का मामला। सुप्रीम कोर्ट ने तो इसमें आदेश दे रखा है कि तीनों केंद्र सरकार पंजाब और हरियाणा सरकार मिलकर इसको शॉर्ट आउट करें। ये क्योंकि पॉलिटिकल इशू बन चुके हैं इसलिए सरकारें मिलकर के कर पाएंगी ऐसा मुझे कम लगता है। अल्टीमेटली तो सुप्रीम कोर्ट को एक निर्णय देना पड़ेगा और निर्णय देने के बाद जिसके भी जिम्मे जो काम लगेगा वो निश्चित रूप से करेंगे ही, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट का निर्णय ही इसमें सर्वोपरि है, वो आएगा तो काम आगे होगा। मैं एक उदाहरण देता था कि चंडीगढ़ हरियाणा और पंजाब के बीच वैसा ही मुद्दा है जैसे जम्मू कश्मीर भारत और पाकिस्तान के बीच, या उसमें हम पीओके कह लेंगे। केंद्र सरकार ने एक मुहर लगाई और कश्मीर पर भारत पूरी तरह से या पूरी तरह से धारा 370 खत्म करके हमने उसको अपने आप वो कर लिया है कि अब वहाँ कोई आतंकवाद को रोकने के लिए जो तमाम चीजें की गई है। चंडीगढ़ एक उदाहरण के तौर पर मैंने कहा एस वाई एल पे मतलब ऐसा क्यों ये हम कंटिन्यू कर रहे हैं जो राजनीतिक मुद्दा, आप खुद कह रहे हैं कि राजनीतिक इशू बन चुका है, एक ऐसी पहल सकारात्मक रूप से क्यों नहीं हो सकती कि हमारे जो किसान परेशान है हरियाणा में जो पानी का संकट आप खुद देख रहे हैं, एक ऐसी पहल की जा सकती है क्या? देखिए वो विषय अलग है क्योंकि वो दो देशों के बीच का एक विवादित मुद्दा है और जब दो देशों के बीच में विवाद बनाया गया उसमें निश्चित रूप से भारत का अपना एक हक है और वो भारत का एक हिस्सा होने के नाते से जो 370 है वो भी हमारी अपनी सरकार ने लगाई हुई थी और 370 के कारण से जो कश्मीर का विलय जो हमारे देश के साथ परमानेंटली होना चाहिए था वो हमारे अपने सरकार के अंतर्गत आता था, हमने अपना कर लिया, उसमें पाकिस्तान का कोई रोल नहीं है। लेकिन ये चूंकि तीनों इकाइयां अपनी ही इकाइयां हैं, अपने देश की हैं, चाहे वो हरियाणा हो, चाहे वो पंजाब हो, चाहे केंद्र सरकार हो, तो इसमें कुल मिलाकर के एक तरफा कोई भी विषय कोई एक सरकार नहीं कर सकती, अंतोगत हुआ उसका निर्णय न्यायसंगत निर्णय सुप्रीम कोर्ट जो करेगा, फिर जिसके जिम्मे जो काम लगाएगा उस सरकार को उसको करना ही पड़ेगा। साफ तौर पर बड़ा बयान सामने आया खट्टर मनोहर लाल खट्टर हरियाणा मुख्यमंत्री खास गलबात की थी, जिस उन्होंने साफ तौर पर कहा कि एस वाई एल हरियाणा को मिलनी चाहिए। एस वाई एल बननी चाहिए है, खट्टर का बयान सामने आया। दस दिए कि दोवें मुख्यमंत्री यही कहते नजर आ रहे हैं, जिथे पंजाब के मुख्यमंत्री का कहना है कि पानी नहीं दिता जाएगा क्योंकि फालतू पानी नहीं है, दूसरे पास उथे ही मनोहर लाल खट्टर कहते नजर आए हैं कि एस वाई एल बननी चाहिए। दस दिए कि वक्खो वक्ख मंत्री बीते दिन की गल करिए साधु सिंह धर्मसोत तरना चौधरी उन्होंने भी बयान दिता कि पानी फिलहाल पंजाब के कोल इना नहीं कि हरियाणा नूं दिता जा सके, यानी कि लगातार सियासत बयानबाजियां इस मुद्दे ते हुंदियां आईयां ने हुण तक, ते हुणे चार महीने का समा दिता गया, हुण वेखना होएगा कि इस चार महीने के समय में कि कुछ निकल के सामने आउंदा। हालांकि केंद्र सरकार ने जिम्मेवारी सौंपी गई कि एक मध्यस्था बैठक बुलाई जाए और उसके विच गलबात की जाए। वक्खो वक्ख बयान दिते जा रहे हैं, साधु सिंह धर्मसोत की गल करिए अरुणा चौधरी दोनों के वालों बयान दिता गया, सुन दे एक बार। एस
SYL ਦੇ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਕ ਚ ਫੈਸਲਾ ਔਰ ਮਾਨਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਅੱਜ ਤੋਂ 15 ਸਾਲ 17 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜੋ ਸਟੈਂਡ ਲਿਆ ਸੀ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਪੰਜਾਂ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਦਰਿਆਵਾਂ ਚੋਂ ਕੁਝ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚ ਰਹਿ ਗਏ ਕੁਝ ਇੱਧਰ ਰਹਿ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਰਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਜੇ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਨਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਫਿਰ ਐਵੇਂ ਕਹਿਣ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਣਗੀਆਂ ਪੰਜ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਪੰਜਾਬ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ ਪੂਰਾ ਹੋਏ ਫਾਲਤੂ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹ ਦੇ ਦਾਂਗੇ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਜਮ੍ਹਾਂ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੈ ਅਗਰ ਫਾਲਤੂ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਘਰ ਸੈੱਟ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ ਪੂਰਾ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਹਰ ਨਾਲ ਗੁਆਂਢੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦੇਣ ਨੂੰ ਸੂਬਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਦੇਖੀਏ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਹਮਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਕਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦਿਨ ਬਦਿਨ ਇਹ ਬਾਤ ਤੇ ਕੜਵੀ ਸੱਚਾਈ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਪਾਣੀ ਜੋ ਹੈ ਆਪ ਦੇਖੀਏ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ 150-200 ਮੀਟਰ ਸੇ ਵੀ ਨੀਚੇ ਜੋ ਹੈ ਪਾਣੀ ਜੋ ਵਹਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਵਾਟਰ ਟੇਬਲ ਹਰ ਸਾਲ ਨੀਚੇ ਗਿਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਹਮੇਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਪਾਣੀ ਕੋ ਬਚਾਨੇ ਕੀ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਜੋ ਫਸਲੇ ਹੈ ਵੋ ਉਸ ਮੇਂ ਮੈਂ ਸਮਝਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਜੈਸੇ ਚਾਵਲੋਂ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਾਣੀ ਲਗਤਾ ਹੈ ਤੋ ਉਸ ਕੋ ਵੀ ਡਾਇਵਰਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਤੇ ਸਾਫ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਵੱਖੋ ਵੱਖ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਚਾਹੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੀ ਹੋਣ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਇਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਲਹਾਲ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਤੋਂ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਲਿਵਿੰਗ ਇੰਡੀਆ ਧੰਨਵਾਦ